दोस्तों आपको आवाज़ चेक करवाते हैं गाड़ी में। तो ये देखें इसमें आवाज़ आ रही है। ये इसका बॉल जॉइंट होता है, तो ये खुश्क हो गया, तो इसको हम चेंज नहीं करेंगे, इसी को ऑयलिंग करेंगे। तो इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा था, जब गाड़ी को चलाते थे तो क्या पंपी रोड के ऊपर चूँ चाँ की आवाज़ करती थी। इस तरह लग रहा है कि पूरा सस्पेंशन हमारा ख़राब हो गया। लेकिन इसमें प्रॉब्लम हमने चेक किया कि इसका जो बॉल जॉइंट है खाली यही प्रॉब्लम कर रहा था। इसको हमने ऑयलिंग कर दी है और ग्रीस कर दिया, तो इसको चेंज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी। तो हमारा मसला सॉल्व हो गया। पहले इस तरह खड़ी गाड़ी को चलाते, स्टीयरिंग मूव करते थे, चूँ चाँ की आवाज़ आती थी। दोस्तों हमारा मसला सॉल्व हो गया, गाड़ी की टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।